हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल प्रतिभा कुलदीप सिंह। आइए आज हम आपको सैर कराते हैं साइबर हब एंड एम्बियंस मॉल की। मैंने वैसे ये बहुत डिटेल में नहीं बनाया है वीडियो, और मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था। एक्चुअली मैं फ़र्स्ट टाइम गई थी साइबर हब। मतलब मैं बहुत एक्साइटेड थी जाने के लिए, बिकॉज़ मैंने इसके बस वीडियोस ही देखे थे और इसके बारे में सुना था कि काफ़ी अच्छी प्लेस है। बट मुझे वहाँ जाके यही रियलाइज़ हुआ कि यहाँ पे ऑलमोस्ट मतलब सारे रेस्टोरेंट ही हैं। कुछ शॉपिंग पर्पज़ से बहुत ज़्यादा शॉप्स नहीं हैं, और जो फूडी हैं उन लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। एंड इवनिंग में यहाँ पे और भी ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि यहाँ पे डीजे सॉन्ग्स लाइट्स मीन्स बहुत माहौल डिफरेंट होता है। लाइक अभी दिन में आप देख सकते हैं कि कोई भी नहीं है वहाँ पे, और इतनी धूप हो रही थी। हम लोग सोच रहे थे कि गर्मी में क्यों आ गए। बाद में हमें यही लगा कि गर्मी में हमें नहीं आना चाहिए था। थोड़ा मतलब इवनिंग में ही, किसी दिन हमें इवनिंग में ही ट्राई करना चाहिए वहाँ जाने का। तो यहाँ पे फिर हमने बिग चिल रेस्टोरेंट में अपना लंच किया था। उसके कुछ देर बाद हम लोग एम्बियंस मॉल चले गए थे। एम्बियंस मॉल भी मैं फ़र्स्ट टाइम गई थी, तो वो भी मुझे कुछ खास नहीं लगा। आई थिंक उससे ज़्यादा अच्छा तो DLF मॉल है। तो बेटर है कि वहाँ जाओ। अगर आपको किसी मॉल में जाना है तो नोएडा के DLF मॉल में जाओ। वो ज़्यादा बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा है, काफ़ी कुछ है वहाँ एक्सप्लोर करने के लिए। तो एम्बियंस मॉल में बस हम टाइम जोन में गए थे जहाँ पे बच्चों ने खूब मस्ती करी। बट एट दी एंड ये था कि मैंने देख लिया। मैं कभी गई नहीं थी एम्बियंस मॉल, साइबर हब, तो मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा अच्छा ही था। इतना बुरा भी नहीं कहूँगी, बट ओवरऑल इट्स नाइस। सो बने रहिए।